एक समय की बात है। एक सुंदर गांव में एक गधा और एक घोड़ा एक ही किसान के पास रहते थे। गधा मोटा था लेकिन मेहनती, हर दिन बोझ उठाकर खेतों तक जाता। घोड़ा सुंदर था लेकिन आलसी, बस बहाने बनाता और गधे पर हंसता। तू तो बेवकूफ है, वह कहता। मैं आराम करता हूँ, लोग मुझे पसंद करते हैं। गधा चुपचाप सब सहता रहा और बस काम करता रहा। फिर एक दिन गांव में मेला लगा। सबसे मेहनती जानवर को इनाम मिलने वाला था। सबकी नजर गधे पर थी। उसे मिला सम्मान, इनाम और ढेर सारा प्यार। और घोड़ा अकेला, अनदेखा, उदास खड़ा रह गया। तब उसने गधे से कहा, अब समझ आया, असली इज्जत मेहनत से मिलती है। गधा मुस्कुराया। चलो कल से साथ काम करेंगे। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो।